अभी कुछ ही समय पहले हमारी कमेटी का नियुक्ति हुई है और हम लोग अभी हरिद्वार ऋषिकेश से लेकर के प्रयागराज से लेकर के भोपाल से लेकर के कई अनेक स्थानों पर होते हुए और वही स्वच्छता और सुरक्षा को दृष्टिगत रखते हुए सीसीटीवी कैमरे और यहाँ स्वच्छता अभियान का अभाव, विदाउट बिलिंग के जो जिस तरह से किताबों का या कोई चीज़ों का बेचना और जो भी अनियमितता देखी गई है उस पर हमने जुर्माने अधिकारियों के समक्ष उनका डिस्कशन के साथ जुर्माना और चेतावनी भी दी है कि आगे किसी भी तरह का कोई अनियमितता न बरती जाए, जिससे चूँकि रेल मंत्रालय देशाटन का सबसे बड़ा यात्रा का माध्यम है और भारत सरकार कटिबद्ध है कि हमारा यात्री सुखद आनंद लेते हुए देशाटन करते हुए गंतव्य स्थान पर पहुँचे। और उसी अभियान के तहत हम सोनीपत में आए हैं और सोनीपत में जहाँ जहाँ जो चीज़ देख रहे हैं अधिकारियों के साथ, वो चीज़ आइंदा न हो। हम मेंटेनेंस के मामले में भी यात्री को किसी टाइप की परेशानी न हो। अपने एक्सप्लेनेशन कॉल करने के लिए जो कंसर्निंग अधिकारी हैं, क्योंकि अभी जो यहाँ आईसीएस इंचार्ज हैं, अभी पता चला कि वो 20 दिन में उनका रिटायरमेंट है, लेकिन क्योंकि गलत चीज़ हमको कतई स्वीकार न हमारी कमेटी को है और उनको चेतावनी भी दी गई है, चाहे वेटिंग रूम हो वो जनता जनार्दन के लिए है और जनता जो प्रथम श्रेणी के है उसमें उनको उनका प्रवाह उनका एंट्री होनी चाहिए और जिस तरीके स्वच्छता के दायरे में जो चीज़ देखी गई है उसको आइंदा न हो। लोगों के बीच में जाकर के उनकी परेशानियों को ध्यान रखते हुए अभी जैसे आरओ बंद था, आरओ प्रॉपर काम करे, स्टॉल किताबों की थी, क्योंकि जो प्रेस्क्राइब्ड एक सिस्टम है अश्लील किताबें न बेची जाएं, वो सारी चीज़ों को ध्यान रखते हुए उनको चेतावनी भी दी गई है और हिदायत के साथ कहा भी गया है कि आइंदा ये चीज़ नहीं होनी चाहिए।